बलांगीर रे चांचल्य पुणी विपुल परिमाण रे कप सिरप जबत 5 गिरफ। बलांगीर पुलिस आज एक अंतरराज्य डकायत दल को धरिबारे सक्षम होईछि। सेमानंकठारु 5,920 बोतल कप सिरप, 70,850 नगद टंका, गोटे महिंद्रा टीयूवी गाड़ी और एक अशोक लीलैंड पिकअप गाड़ी जबत करा जायछि। एथिरे संपृक्त 5 जनଙ୍କୁ पुलिस गिरफ करिछि। सेमाने बलांगीर बरगढ़ नुआपड़ा जिल्ला रे निज निजर बेआईन कारबार चलाइथिले। सेमाने हेले 41 वर्षीय लक्ष्मी नारायण अग्रवाल घर बलांगीर जिला लुईसिंगा, ललित कुमार वाजपेयी 32 वर्ष गाई सिलेट बलांगीर, 36 वर्षीय नुआपड़ा कोमनार विकास दुरिया, 35 वर्षीय नुआपड़ा जिला कोमनार मकुंद चरण नाग एवं पाटनागढ़ 45 वर्षीय कीर्ति चंद्र सांड बोली जनापड़ी। ए गिरफ्तारी पर निशा कारबार करथवा व्यक्तिंक मध्यरे कोकुआ भय सृष्टि होईछि। बलांगीर एसपी कप सिरप निशा व्यवसायर खूब शीघ्र मूलोत्पाटन कराजिबो बोली गणमाध्यम दृढ़तार सहित कहिसंति। निशा कारबार बंद सह निशा निवारण पई बलांगीर पुलिस पक्षरु विभिन्न प्रकार जन सचेतनता कार्यक्रम हाथकु नियाजिबो बोली एसपी कहिसंति। बलांगीर अंडर आमे गुड इंटरस्टेट क्रिमिनल गैंग रो 5 लोग काम करछु। तांका संगे 5,920 कप सिरप बॉटल्स सीज कराई। और ये जो गैंग थिला, ये गैंग बलांगीर, नुआपड़ा, बरगढ़ ये 3टा जिल्ला रे ऑपरेट करथिले। ये गैंग आज सुधा में 5 लोग अरेस्ट करछु। तांका पोजेशन रु सुधा 37 कार्टन्स ऑफ कप सिरप इतने कोडेन रहउछु जो बैन अछि। और गोटे कार्टन रे 160 बॉटल्स रहउछु। तो ओवरऑल बॉटल अछि 5,920। तो अप्रोक्सीमेटली 6,000 बॉटल सीज कराई। 70,000 कैश सीज कराई। तांका दुईटा गाड़ी जो यमने यूज करथिले क्राइम करिया पई, दुईटा गाड़ी हम सीज करछु। गोटे महिंद्रा टीयूवी गाड़ी अछि और गोटे अशोक लेलैंड पिकअप व्हीकल अछि। तांका ठारू 7 मोबाइल फोन सीज कराई। तो एथरे जो 5 लोग इन्वॉल्व थिले, सेथरे जो मास्टरमाइंड थिला सिला गोलू अलियास लक्ष्मी नारायण अग्रवाल। सेकेंड लोग अच्छी ललित कुमार वाजपेयी। गोलू जो अच्छी लक्ष्मी नारायण अग्रवाल तार घर अच्छे आम लोहा सिंह एरिया रे लरमा थाना अंदर जो आसुची। ये जो आम जो आमर 2 मास आगु आम जो मिशन के लिए आरंभ करथिलु बलांगीर और पश्चिम ओडिशा रो जो इलीगल कप सिरप ट्रेड होची, से ट्रेड को अटकाया पई, तांका मास्टरमाइंड धरिया पई, तांकर सब फाइनेंशियल लिंक बाहर करिकी खाली छोटे छोटे लोग नहीं, जो बड़ बड़ अच्छा मास्टरमाइंड्स जो कि बाहर बिजनेस कर बोलते धरवा गोटे अभियान आरंभ करते। से अभियान में आम 2टा एसडीपीओ डीपीओ बारिक एग्जीक्यूटिव करते और तूफान के और बाकी लोग थे। तो से अभियान आम खाली लोकल लेवल डिस्ट्रीब्यूटर नहीं, कि जो हाई लेवल जो माल आणुचन बाहर जो कि कलकत्ता थो या बाहर राज्य थो या बेंगलोर थो, आम टार्गेट कर लिंक तांकर फाइनेंशियल सपोर्ट तांकर जो प्रॉपर्टी अच्छी से प्रॉपर्टी पर आम चढ़ा कर कि नॉट ओनली द सप्लाई बट यांकर फाइनेंशियल बैकबोन भांगी जावा। तो नेक्स्ट ट्रेड हेब ना और नेक्स्ट इलीगल एमने जिनस आनी पार से आम व्यवस्था कर। तो से आम आगु आप जानते लरमा थाना गोटे केस होता से केस 16,000 कप सिरप बॉटल सीज कराई। से केस गोलू अग्रवाल जो स्टॉक था से केस से फरार होते। तो वर्तमान आज आम अरेस्ट कर सक्षम हो कि हमारा पश्चिम ओडिशा पाई और बलांगीर जिला पाई बहुत बड़ा सक्सेस। जो हमारे मिशन क्लीन चलती कंटिन्यू चलो। और आगामी दिन में आम आशा करूँ कि आउ जो लोकल लेवल सप्लायर थी प्लस यांगर जो फाइनेंशियल लिंक अच्छी प्लस आउ जो अन्य क्राइम रे इनवॉल्व थे से आम पर्दाफाश करूँ। प्लस जो माल सप्लाई होची से माल केमती सप्लाई होची से किए सप्लाई करूँ केमती तक चैनल अच्छी से हाई लेवल इन्वेस्टिगेशन आम करूँ। और से आम जो स्पेशल स्क्वाड चलती है कंटिन्यू काम चलती। और बलांगीर पुलिस व्हाट्सएप नंबर 9438916510 रे निजर मतामत सूचना देवाक बलांगीर पुलिस पक्षर अपील करा जायछे। आज प्रेस विवृत्ति बलांगीर एसडीपीओ श्रीमंत बारिक एवं सदर थाना अधिकारी तोफान बाग उपस्थित थिले। पाटनागढ़ मीनकेतन मेहर को रिपोर्ट, ओडिशा टाइम्स।